ये आजा अड़े हूँ ये मेरी खांड की डली ये बेबे। आज तो मैं बाट देख देख छकली आए की तो जा रही थी ये तू। आजा ये चाके मत हलवा बनवा दू तेरे ती खबर बता दे मने मेरा तो पेट में गुड़ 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 हो रही से। हाँ क्या पंचायत सी हो रही थी वह किसकी। अच्छा हाँ समझ गई मैं। आए और सारी समझ में आवे मेरा किस बड़ बोलेगी तू। हाँ उससे की जिसकी अपनी गैला 3 2 5 हो रही है। हाँ और किस बात पर क्या हो गया। अच्छा ऐसा हो गया ये बरने क्यों करोग कट्या ईब तो 6 महीने भी ना हुए। अच्छा क्या कहो थी ये मन तो इन आजकल किया के सुन सुन कर अचर जाऊं बुटे उपाद मारा है यो भी रीजन हो है। अच्छा है अच्छा खराटे भी ले है हैं। आए मारते इसके पापा ने सारी जिंदगी गई खराटे लेते ने। आए हमने तो इतना ज्ञान ना था। अच्छा बोलिया अच्छा फिर पंचायत में न बताई के बेबे नुआ बताई। आई शर्म नहीं आई उन्हें हैं या कोई बात थी। अये बता आजकल तो पाद मारन बाबते खर्राट्या बाबत तलाक लेने हैं ये मन तो सुनकर चरद साया ये पकड़ियो कोई मन तो चक्कर आ गया। ओहो आई तू ताज को तियांडी खबर ले आई। हाँ ले मेरी बेबे ती हलवा गोटूंगी इसी इसी तड़कती बड़कती रोज ले आकर। अच्छा 6 महीने भी ना हुए थे बहन 6 महीने भी। हाँ या थी तनु फुर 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 अंडा करती। हाँ मन तो देखा अच्छी नहीं लगा करती कोई है ना बेबे अगले की सरदर्दी आपा के कैसा और अगले की सरदर्दी है। आए दे ट्रैक्टर के बूंदे खड़के हैं आजकल। हाँ धर धर सारा दिन इतनी तूड़ी काटू घर मत और रात तैसी बूंदी आंधी चल थी सब क्या पर का ईब ना आई है ना मेरे ऊपर भी इतनी धूल जम रही थी। हाँ और सुना तू के रही फिर शक्ति क्लियर हो गया। अच्छा देखूं तो बनी तमाड़ी है फिर बेबे यो के रीजन होया हैं सासू ससुरा के दुख होया करते बेबे ननंद ननंद कुछ कंती हो वह अलग बात से यो केर बिले बटे उपाद मारा है हैं। आए चाले हो गए फिर आए कितने कित जमाना जा लिया भरन्यो। हाँ ये मनता चरज आया सुनकर तेरी बात है। हाँ मैं ना लेकड़ी हूँ आज बार ना थोड़ी सी रेस मारन गई थी लेडे ही तही। हाँ फिर आज सारी आली थी और मनता तरीके थोड़ी बात देखी न्यू एडी ठाठा मैं खबेरा नहीं को डाना आवेगी कि अच्छा तू बड़ी पंचायत डे मैं तुम्हारे दो रखे तू ताजी से ले रही। हाँ चलो तेरे ओडा मन भी जान पट्टी और ना तो मत है इस घर में बड़ी रू लेकड़ती है ना मत आड़े ते लकड़िया करूंगी ना तड़का सांझ तले रेस मारने तक जाऊंगा सुन। हाँ ना आज बिटोड़े का गोबर गाबर लाकर कंप्लीट कर दिया हमने तय और मैं कहूँ मतन टोनती फिरगी तू पहिए कौन है अच्छा उनका बैठी थी ऊपर तो सुनी तने
तेरे में भी अखर दिमाग हो रहा है। हाँ हाय, सारे पन्ने की खबर लिया वह तू तेरा याद क्यों कर रहे हैं? मत भूल जानती इतनी बार मैं तो तू तो एक एक बात खुद ध्यान करके बता दे। मन तो नाम बतानी है। हाँ उनकी सासू बुआ की तो सुनी थी मैंने। रेस मार का ही जब उनका खड़िया जूता बाज रहा था। हाँ नूटा थोड़े बहुत स्वाद मैं भी ले लिया करूं। हम बे छूट बाप बेटी। हाँ वो दूसरी ती तो दिवा दिया सूट, इस ती ना दिवाया तो उस बाप तो बाजा सासू बुआ का जूता। हाँ लटूरम पाड़ा पाड़ा हो रही थी रे, और चपटम चपटा हो रही थी। पड़ोसियान छटाई न माता को न बड़ी बीच में ए बेबे कौन किस बाबत सर पड़वावे आजकल न बेरा मुखा को दे मेरे गल मन माज गल जा। हाँ मना चुस्की कती भी मता खड़ी खड़ी और बल्कि दूर खड़ी होकर देखी मन तो मुखा पेट लेन दे भाई हीरोइन ने। हाँ और सारे लटूर पड़ गए उसके। हाँ ये तन्ना ना बेरा। हाँ और सुना तू, और भी किसी का बाज्या किसी का दो में बन गई बात है थारे आली के कस है कड़ी है ये है थारे आली भी। हाँ और थारी ने भी रोज खसना चाहिए। देख लिए पाछा पाछा लिया करवा लेगा साग की कटोरी। हाँ कदे तेरा भी घर गाम में बंदर मेरा भी। और मन तो परसों देखी अड़पड़ काले में खड़ी। हाँ देख का एक बाबाज कर कोन्या ये ठीक से बड़का मोड़ जरी होगी ना तो आलन तीब तीत है। और मत आज बना भी ना रही साग आवेगी की सोडे अंती अंती गेट की साकड़ लाया करे। और कमेंट पेंडा छोटे हाँ च्या सारा दिन तेरा भी कति के करा बुढ़ापे में टाइम पास तो करना है चुगली चागली तो सुननी से। हाँ मेरा तीन ट्रैक्टर का खड़का सुन सुन के गाल पत है मारा घर और सर दुखन लाग लिया। हाँ और यो खुलिया है सारे का धूल इतनी बूंदी मत आज काम कर कर छकली। ठीक से भी तो कर ले खेलो आले पोता पोतिया न गेल लाग गए एक आधा डगा देगी गेरे आओगी गोबर गाबरे। ठीक से तड़का टेम ता आज ये रोड आने थी तब मेरा तब पेट में गोलिए होले हैं आए कोई नई ताजा खबर ना सुनी नई ताजा खबर ना सुनी। ठीक से राम राम जी सारा ने मालिक चढ़ती कला में रखा आप सब।